आजकल मौसम बड़ी ही तेजी के साथ बदल रहा है और इस मौसम में कई लोग सर्दी जुकाम और खांसी की चपेट में भी आ रहे हैं, क्योंकि धूप के कारण जब वो पानी पीते हैं तो वो सर्दी जुकाम की चपेट में आ जाते हैं। क्या आप जानते हैं कि दुनिया भर में लोग किसी अन्य बीमारी से नहीं बल्कि सर्दी जुकाम से ज़्यादा पीड़ित रहते हैं। बड़े बड़े तो बच्चे भी सर्दी जुकाम की चपेट में बड़ी आसानी से आ जाते हैं। बच्चों को भी दवाई लेना ज़्यादा उचित नहीं समझा जाता, इसीलिए आज हम आपको कुछ प्राकृतिक घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे जो सर्दी जुकाम को तुरंत राहत दिला दें। नाखूनों को काटना बंद करें। जी हाँ, स्टडी में पाया गया है कि जो लोग अपनी उंगलियों से नाखून काटते हैं उनके शरीर में बैक्टीरिया ट्रांसफर होते हैं। हालांकि जिन लोगों को नाखून काटने की आदत है उन्हें इसे छोड़ने में थोड़ी कठिनाई आ सकती है। बैक्टीरिया हमारे नाक और मुंह के द्वारा अंदर जाता है, इसलिए अगर बीमार नहीं पड़ता है तो नाखून को दांतों से काटना बंद करें। अदरक की चाय पिएं। जाहिर है कि सर्दियों में अदरक की चाय पीने का मज़ा अलग होता है, लेकिन अगर आपको सर्दी गर्मी में दोनों में सुरक्षित रखना है, सर्दी जुकाम से दूर रहना है, तो आपको अदरक की चाय पीनी पड़ेगी। लेकिन ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होता कि अदरक की चाय पीने से सर्दी के लक्षणों को कम करने में मदद मिल सकती है। अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं जो आपके संक्रमित गले में अतिरिक्त तरल पदार्थ को निकालते हैं। इसके अलावा गर्म चाय का आपके गले पर सुखदायक प्रभाव पड़ता है और गले की खराश में राहत मिलती है। नमक वाले पानी से गरारे करें और अच्छी नींद सोएं। जी हाँ, एक स्टडी में पाया गया है कि जो लोग 7 घंटे में 9 घंटे की नींद लेते हैं वो जल्दी बीमार नहीं पड़ते। पूरी सेहत को सही रखने के लिए और इन्फेक्शन से दूर रहने के लिए आपको नींद पूरी करनी बहुत ज़रूरी है। क्यूरियन हेल्थ डेस्क की रिपोर्ट। Subscribe and press the bell icon for latest update.